الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال الله تبارك وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. قابل احترام دوستو بھائیو بزرگو، آخری درس میں نے یہاں پر جو کیا تھا اگر آپ بھائیوں کو یاد ہو تو اس میں حصول برکت کے اسباب پر بات شروع کی تھی، تو تقریباً پانچ باتیں اس میں بیان ہوئی تھی. ایک، ایمان اور تقویٰ، کہ اگر آپ کا ایمان ٹھیک ہے، آپ متقی ہیں، تو یہ برکت کے حصول کے اسباب میں سے ایک سبب ہے. نمبر دو، دعا. دعا کے ذریعے بھی ہم اپنے لیے، اپنے گھر بار کے لیے، اپنے کاروبار کے لیے، مال و جان کے لیے برکت حاصل کر سکتے ہیں. یہ بھی ایک ذریعہ ہے، یہ بھی ایک سبب ہے. اور نمبر تین، حلال کمائی. ہماری کمائی حلال کی ہو، حرام کی نہ ہو. حلال رزق میں بھی برکت ہوتی ہے، اس کے ذریعے بھی برکت حاصل ہوتی ہے. اور نمبر چار، کہ مال کے حصول کے لیے انسان کی نیت دنیا بنانے کے لیے یا دنیا کے لالچ کے لیے نہ ہو، بلکہ انسان کی یہ نیت ہو کہ اگر اللہ تعالیٰ مجھے مال دے تو اس مال کو میں اللہ کی راہ میں بھی لگاؤں گا، اس سے بھی برکت حاصل ہوتی ہے. اور ایک اور چیز، کہ جو بھی آپ کاروبار کریں، بزنس کریں، اس میں آپ سچ بولیں، جھوٹ نہ بولیں. سچ بولنے سے آپ کے کاروبار میں، آپ کے مال و جان میں برکت ہوگی. تو یہ پانچ چیزیں میں نے پچھلے درس میں بیان کی تھی. آج ہم مزید کچھ چیزیں آپ بھائیوں کے سامنے بیان کریں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہم سب کو ان نصیحتوں کو سننے کی، سمجھنے کی اور پھر اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. بھائیو، یہ باتیں جتنی بھی آپ کے سامنے پہلے بھی رکھی گئی ہیں اور جو آج بھی رکھیں گے، کہ سب قرآن و حدیث میں سے، اپنی طرف سے کوئی بات نہیں. ہم دنیا کے بڑے بڑے جو دانشور ہیں، مفکر ہیں، فلاسفر ہیں، ان کی باتوں پر یقین کر کے ہم ان ذرائع کو، ان طریقوں کو اختیار کرتے ہیں جو وہ ہمیں دیتے ہیں، اور ہم قرآن اور حدیث کو چھوڑ دیتے ہیں. ان باتوں پر ہمارا ایمان اور یقین بہت کم ہوتا ہے. گزارش یہ ہے کہ ان باتوں کو صرف سننے کی حد تک نہ رکھیں، ان باتوں پر یقین کریں، ان باتوں پر یقین کریں اور اس پر عمل کریں، اور پھر آپ دیکھیں گے کہ جو چیزیں اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتائی ہیں، وہ من و ان اسی طرح ہوگا جیسے بیان کیا گیا ہے. اس پر پورا ایمان ہو اور اس پر آپ کا پورا یقین ہو اور پھر اسی پر آپ کا پورا عمل ہو، پھر دیکھیں کہ خیر و برکت آپ کے گھروں میں کس طرح آ رہی ہے، آپ کے مال اور آپ کے جان میں کس طریقے سے یہ خیر و برکت آتی ہے.
तो इसको सुनना भी है, समझना भी है और फिर इस पर अमल करने की कोशिश भी करना है। और जराए में से हसूल बरकत के जो असबाब हैं, उन असबाब में से एक सबब और वो है सुबह का वक्त, कि सुबह के वक्त के बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि मेरी उम्मत के लिए इसमें अल्लाह ताला ने बड़ी बरकत रखी है और आपने अपनी उम्मत के लिए दुआ भी की। दामे तिरमिजी की रवायत है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमाते हैं कि अल्लाहुम्मा बारिक ली उम्मती फी बुकूरिहा, के ऐ अल्लाह मेरी उम्मत के, मेरी उम्मत के लिए सुबह के वक्त में बरकत डाल दे, सुबह के वक्त में बरकत डाल दे। और ये एक हकीकत बात है, इस हदीस के रावी हजरत सखर अलगामदी रजी अल्लाह ताला अन्हु वो कहते हैं कि इस हदीस को जिन्होंने बयान किया है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस दुआ को सुनने के बाद, वो अपने तमाम काम, अपने कारोबार उसकी इब्तिदा फजर के बाद करते और अपने गुलामों को काम करने के लिए फजर के बाद रवाना कर देते। तो क्या कहते हैं, कहते हैं कि मेरे पास इतना माल बढ़ गया कि मुझसे संभालना मुश्किल हो गया, मेरे पास इतना माल बढ़ गया कि मेरे लिए उस माल को संभालना मुश्किल हो गया। और यह एक हकीकत बात है कि अगर आप सुबह के वक्त उठें, फजर की नमाज से पहले उठें, फजर की नमाज बाजमात पढ़ें और फिर उसके बाद अपनी तिजारत के लिए, अपने कारोबार के लिए निकल जाएं, आप काम करें, आप महसूस करेंगे कि आपके काम के अंदर खैर बरकत है। सुबह के वक्त फजर से पहले उठें और अगर अल्लाह तौफीक दे फजर की अजान में अगर वक्त बाकी हो तो कम से कम दो रकत नमाज क़ियाम-उल-लैल की नीयत से पढ़ लें, तहज्जुद की नीयत से पढ़ लें, अल्लाह ताला आपको पूरी रात के क़ियाम का सवाब अता फरमा देगा। फजर की नमाज बाजमात पढ़े और फिर फैल जाए अल्लाह की जमीन पर और जाए मेहनत मजदूरी कारोबार जाए करें उस वक्त में, अल्लाह रब्बुल इज्जत आपके इस वक्त में किए हुए काम के अंदर बरकत डाल दे। हमारे बहुत से लोग फजर में सोए रहते हैं और जब उनकी ड्यूटी का टाइम 7, 7:30, 8 उस ड्यूटी के टाइम के मुताबिक उठेंगे और फिर उठने के बाद ना कोई इबादत ना कोई जिक्र, बगैर कोई अल्लाह की इबादत किए हुए हाथ मुंह धोया, कोई थोड़ा बहुत नाश्ता किया और अपने काम पर चले गए। नहुसत है ये, नहुसत बेबरकती है ऐसे उठने वाले शख्स के लिए कि जो बरकत के टाइम को जाया कर दे और ऐसे वक्त में उठे कि जो इसके लिए बायस बरकत नहीं बल्कि इसके लिए उस वक्त में उठना, फजर की नमाज को जाया करना और सूरज निकलने पर उठना इसके लिए बायस बरकत नहीं बल्कि इसके लिए बायस तबाही और बर्बादी। अबू वाइल अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह ताला अन्हु के घर आए और आपके घर बाहर आकर दस्तक दी, अंदर खबर भेजी तो अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह ताला अन्हु ने उनको आने को कहा लेकिन वो बाहर खड़े रहे। अब्दुल्ला बिन मसूद ने अपनी लौंडी को भेजा जाओ उनको लेकर आओ, वो अंदर आए फिर
तो अब्दुल्ला बिन मसूद कहते हैं कि जब आपको बुलाया गया तो आप लोग क्यों नहीं आए। कहने लगे हमने समझा कि जो सुबह का वक्त है, घर के अफराद सो रहे होंगे, तो हमने मुनासिब नहीं समझा कि हम घर आकर उनको डिस्टर्ब करें, इसलिए हम इंतजार के लिए बाहर खड़े हो गए। तो अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह तआला ने क्या फरमाते हैं, फरमाते हैं कि क्या तुम हमें गाफिल समझते हो कि यह वक्त जो खैर बरकत का वक्त है, यह वक्त जो बरकत को समेटने का वक्त है, हम इस वक्त से गाफिल हैं? क्या हम और हमारे घर वाले इस वक्त में सोकर उस आसमानों से उतरने वाली बरकत को जाया कर दे? नहीं, हम इस वक्त में अल्लाह का जिक्र करते हैं, अल्लाह को याद करते हैं। इसीलिए बहुत से मुहद्दसीन का यह कहना है, वो कहते हैं कि फजर की नमाज से लेकर सूरज निकलने तक सोना नहीं चाहिए। वो अल्लाह के रसूल का हुक्म नहीं है, लेकिन ये वक्त चूंकि बरकत का वक्त बताया गया है, तो इस वक्त में सोने की बजाय फजर की नमाज पढ़े, और फजर की नमाज पढ़ने के बाद अल्लाह को याद करें, जिक्र अस्कार करें, जब तक सूरज नहीं निकलता। अगर अल्लाह आपको तौफीक दे तो मस्जिद में ही फजर की नमाज पढ़ने के बाद बैठ जाएं, और जब तक सूरज ना निकले उसी जगह बैठकर मस्जिद में अल्लाह का जिक्र करें, अल्लाह की इबादत करें, कुरान की तलावत करें, जिक्र अस्कार इस्तगफार करें, और जब सूरज निकल आए तो उठकर दो रकत नमाज पढ़ लें। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला ऐसे बंदे को एक मुकम्मल हज और उमरा करने का सवाब अता फरमा देता है। एक तो इतना बड़ा अजर और इतना बड़ा सवाब मिल जाएगा, और उसके साथ आसमानों से और जमीनों से फूटने वाली बरकतें जो हैं वो भी इसके नाम होंगे इंशाअल्लाह। इस वक्त को जाया न करें, सोना हो मजबूरी हो, अगर सोना ही है तो सूरज निकलने के बाद सोना। सूरज निकलने के बाद आराम कर सकते हैं, सो सकते हैं, लेकिन यह जो वक्त है फजर की नमाज से लेकर सूरज निकलने तक का वक्त, भाइयों ये बड़ा बाबरकत वक्त है। इस वक्त में कसरत से अल्लाह को याद करें, कसरत से जिक्र अस्कार करें, कसरत से दुआएं करें, कसरत से तलावत करें, कसरत से अपने अल्लाह के सामने उस खालिक उस परवरदिगार के सामने गिड़गिड़ाएं, मांगे उससे, वो खालिक वो मालिक वो रब्बुल आलमीन तुम्हें इस बाबरकत वक्त में अपनी नेमतों और अपनी रहमतों से नवाज देगा। तो इसलिए इस वक्त को जाया ना करें, यह वक्त बड़ा बाबरकत वक्त है। उसके बाद एक और चीज, एक और सबब कि जिसके जरिए आप खैर बरकत को समेट सकते हैं, वो मेरे भाइयों यकीनन आपने उलमाए किराम से सुना भी होगा, पढ़ा भी होगा, क्लासें होती हैं यहां पर, वो है खाने पीने के आदाब। खाने पीने के मामलात में मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को अख्तियार करें। ये बज़ाहिर छोटी छोटी बातें लगती हैं, छोटे छोटे मामलात लगते हैं, लेकिन हकीकत में मोमिन के लिए, एक मुसलमान के लिए अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर बात इनके लिए बायस रहमत और बायस बरकत है। इसलिए खाने पीने के मामलात में वो तरीका इख्तियार करें कि जो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया। सहाबा की एक जमात अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई और आकर कहती है, कहते या रसूल अल्लाह इन्ना नकुलु वला नशबा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम खाना तो खाते हैं लेकिन हमारा पेट नहीं भरता। हम खाना खाते हैं लेकिन हमारा पेट नहीं भरता। अल्लाह के रसूल ने क्या फरमाया खा? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं तफ्तरिकून, फरमाया कि लगता है कि तुम अलग अलग बैठकर खाना खाते हो, तुम अलग अलग बैठकर खाना खाते हो,
साहबा ने कहा कालू ना, कहते जी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसी तरह है कि जब हम खाना खाने बैठते हैं तो अलग अलग बैठते हैं, तो अल्लाह के रसूल ने क्या फरमाया, फरमाया फजतमिउ अला तआमिकुम, फरमाया कि जब खाना खाओ तो मिल बैठकर खाओ, जब खाना खाओ तो अलग अलग बैठकर ना खाओ, बल्कि तुम मिलकर इकट्ठे होकर जमा होकर इकट्ठे बैठकर खाना खाओ। और साहब क्या फरमाया, फरमाया कि वज़कुरु इस्मल्लाहि अलैहि, और जो खाना तुम खाओ तो उसके ऊपर अल्लाह का नाम लो, युबारक लकुम फीही, अल्लाह रब्बुल इज्जत इसमें तुम्हारे लिए बरकत डाल देगा। यानी अगर तुम दो चीजें इसमें बयान हुई, नंबर एक कि जब तुम खाना खाओ तो अलग अलग बैठकर ना खाओ बल्कि तुम इकट्ठे मिलकर बैठकर खाओ, और खाना खाने से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ लो, अल्लाह का नाम लेकर खाओ, अल्लाह ताला तुम्हारे इस अमल की वजह से तुम्हारे लिए बरकत पैदा फरमा देगा। अल्लाह अकबर। इसी तरह एक हदीस में मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब तुम खाना खाओ तो खाने के दरमियान में से ना खाओ, जब तुम खाना खाओ तो खाने के दरमियान में से ना खाओ। क्यों? क्योंकि फरमाया अल बरकतु तंज़िलु वसत अत्तआम, के बरकत जो है वो खाने के दरमियान में नाजिल होती है, खाने के दरमियान में होती है। तो तुम जब खाना खाओ तो दरमियान में हाथ मार कर ना खाओ बल्कि साइडों से खाओ, फिर खाते खाते उस बर्तन को अच्छी तरह साफ करो। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि ना जाने उस खाने के किस नवाले में अल्लाह ने तुम्हारे लिए बरकत रखी है। और यहां तक फरमाया खाना खाते हुए अगर तुम्हारे खाने के बर्तन में से कोई खाने का नवाला बाहर गिर जाए तो फरमाया उसे शैतान के लिए ना छोड़ो, उसे भी साफ करके खा लो, हो सकता है कि बरकत उसी नवाले में हो, सकता है कि बरकत उसी नवाले में। और वो फैशनेबल लोगों की तरह, मॉडर्न लोगों की तरह उस खाने के अंदर से कुछ खाया और कुछ छोड़ दिया, और फिर हमारे कुछ लोग चाय पिएंगे पानी पिएंगे, मॉडर्न जमाना है तो खाने और पीने के बाद थोड़ा सा छोड़ते हैं उसमें, ये फैशन है, ये आज के अंग्रेजों की पैरवी करने वाले ये उनका एक लिविंग स्टाइल है, ये उनका एक स्टैंडर्ड है कि ये अच्छा लगता है जी थोड़ा खाने में कुछ छोड़ना। नवाब साहब हैं, चौधरी साहब हैं, अंग्रेज हैं, पता चले लोगों को, पता चले कि ये अंग्रेजी बाबू है, लोगों को पता चले कि ये बहुत बड़ी चीज है, इसलिए खाने में भी छोड़ना और पीने के अंदर भी, ग्लास में कप में जिस चीज में भी पिएगा उसमें छोड़ेगा, ये अंग्रेजी स्टाइल, इनको तरक कीजिए, मुहम्मदी स्टाइल को इख्तियार कीजिए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मुहम्मदी स्टाइल क्या है? सारे बर्तन को अच्छी तरह साफ करना, सारे बर्तन को अच्छी तरह साफ करना। और फिर एक और स्टाइल भी है, वो स्टाइल है इन उंगलियों को चाटना, वो है इन उंगलियों को, इन उंगलियों के ऊपर लगा हुआ खाना हो सकता है कि उसके अंदर तुम्हारे लिए बरकत हो। इसलिए अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि खाने के बाद अपनी उंगलियों को चाटो, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उंगलियों को 3 दफा चाटा करते थे, सही मुस्लिम की रवायत है, कितनी दफा? खाने के बाद 3 दफा चाटते थे। आज की मेडिकल साइंस वो भी इस बात को तस्लीम करती है, मेडिकल साइंस क्या कहती है, कहती है कि ये जो उंगलियां हैं इन उंगलियों में ऐसी रेज हैं, रेज समझते हैं, श्वाएं, ऐसी श्वाएं हैं कि अगर आप खाना खाने के बाद इन उंगलियों को चाटेंगे तो वो रेज आपके मेदे तक पहुंचती हैं, वो मेदे तक पहुंच के आपके खाए हुए खाने को हजम करती हैं, रेज जो है वो आपके मेदे तक पहुंचती है और आपके लिए वो खाना जो बाज का बदहजमी का सबब बन जाता है, कभी बदहजमी है, कभी गैस ट्रबल है, कभी मेदा खराब है,
कभी कुछ इन प्रॉब्लम्स का भी हल है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करने में। तो लिहाजा ये बाबरकत चीजें हैं, बज़ाहिर मामूली है लेकिन हकीकत में ये बड़ी अजीम चीजें हैं और बड़े अजीम फायदे वाली चीजें हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को इख्तियार कीजिए, खाने पीने में खाने पीने के आदाब उसका ख्याल करें। और ये भी सुन्नत है कि खूब भर के पेट भर के हालत से बाहर आने वाला हो तो तब तक सिट्टी हो अंदर अंदर डाले आओ, इतना खाओ कि उठना भी मुश्किल हो जाए। उठते वक्त किसी को कहे थड़ी में गुजरा उठाई, उठते वक्त किसी से कहे कि मुझे पकड़ना जरा जरा उठाना मुश्किल हो गई है, जरा भूख रख के खाएं। क्या करें? भूख रख के खाएं। बहरहाल के एक अलग बातें, फिर अलग टॉपिक और तरफ बात ना निकल जाए, बात हो रही खैर बरकत की। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके को इख्तियार करें और खाते वक्त बाएं हाथ से नहीं। हमारे कितने भाई जालियात में भी कई दफा हमने देखा कि खाना जब लगता है तो खाना खाने के बाद हमारे भाई बाएं हाथ से भी खाते हैं, बाएं हाथ से भी पीते हैं। अल्लाह के रसूल ने फरमाया दाएं हाथ से खाओ दाएं हाथ से पियो। बाएं हाथ से खाना बाएं हाथ से पीना ये शैतान का काम है, मुसलमान का काम नहीं है। ये किसका काम है? शैतान का काम है, ये मुसलमान का काम नहीं है। हमारे कुछ भाई चावल खा रहे हैं तो चावल खाने के बाद पानी पीने का मरहला, गिलास हमारे इस खाने के हाथ से गंदा ना हो जाए इसलिए बाएं हाथ से ही पिएंगे। हम उनसे कहते हैं भाईजान ये आप क्या कर रहे हैं? और जी मैंने कहा कहीं बर्तन खराब ना हो जाए। और भाई बोले आपके ये हाथ नापाक नहीं है, ये हाथ आपके नापाक नहीं है, आपका हाथ पाक है और जो चीज खा रहे हैं वो आपके हाथ को लगी है वो भी पाक। अगर वो इस बर्तन को गिलास को लग जाएगी तो गिलास नापाक नहीं हो जाएगा, आप इसी हाथ से पिए। वो शैतानी काम ना करें कि जिससे अल्लाह के रसूल ने मना किया। हमारे भाई इस बात को मामूली समझते हैं। एक शख्स बैठा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि वो बाएं हाथ से खा पी रहा, अल्लाह के रसूल ने फरमाया इससे खाओ। कहने लगा ये ठीक नहीं है। क्या कहता है? ये कहता है कि ये ठीक नहीं है। तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया जैसे तू कहता है ऐसे ही हो। और उसके बाद क्या हुआ? उसके बाद उसका वो हाथ सारी जिंदगी पर उठा नहीं, उसके बाद उसका वो हाथ सारी जिंदगी नहीं उठा। इसको मामूली समझते हो? नहीं मेरे भाइयों, ये बात मामूली नहीं। इसलिए इन छोटी छोटी बातों में भी एहतियात कीजिए। खाने और पीने के मामलात में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को इख्तियार कीजिए। ये चीजें आपके लिए बायसे अजर भी है, बायसे सवाब भी है और आपके लिए बायसे बरकत भी है। इसके बाद आठवीं चीज इस्तखारा करना है। क्या है? इस्तखारा करना। आप कोई भी काम करना चाहते हैं, कोई भी बिजनेस, कोई भी कारोबार करना चाहते हैं, कोई भी आप अपनी जिंदगी का कोई अहम फैसला करना चाहते हैं तो अल्लाह ताला से मशवरा कीजिए। अल्लाह ताला से ये मशवरा करना इस्तखारा कहलाता है। और उसके लिए तरीका, कौन सा तरीका? किसी पीर साहब को फोन करके उससे कहेंगे मेरे लिए इस्तखारा कर दो। कितने वाला करवाना है? 50 वाला, 100 वाला है इस्तखारा? वो कोई इस्तखारा नहीं जो आजकल हमारे टीवियों पर कर रहे हैं। आप कहेंगे जी वो मौलवी साहब कौन सा को पैसे लेता है हमसे, जो इस्तखारा वो करके देता है टीवी पर। आपसे नहीं लेता लेकिन टीवी वालों से लेता है। आपसे नहीं लेता लेकिन टीवी वालों के ऊपर उसका बिजनेस इसी तरह चल रहा है। ये चाल इस्तखारे करके, ये कोई तरीका नहीं है इस्तखारे का कि जो हमारे मीडिया पर या ये हमारे को पीर फकीर मलंग ये जो तरीका इख्तियार किए हुए हैं ये कोई तरीका नहीं है। इस्तखारे का तरीका अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया है और उसकी दुआ भी हमें सिखाई है। सहाबा किराम कहते हैं अल्लाह के रसूल इस्तखारे की दुआ यूं सिखाते थे हमें जैसे कुरान की आयत सिखाई जाती है, जैसे कुरान की कुरान सिखाया जा
इस तरीके से, तो क्या फरमाया इस्तखारा, इस्तखारे में क्या तरीका है, दो रकत नमाज पढ़िए फर्ज नमाज के अलावा, दो रकत नमाज पढ़ें, और दो रकत नमाज पढ़ने के बाद, यहाँ आपको जालियात में भी ये किताबें मिल जाएंगी, हिस्मे मुस्लिम और भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआओं की किताब, उसमें आपको वो इस्तखारे की दुआ वो आपको मिल जाएगी। उस इस्तखारे की दुआ को करें, दो रकत नमाज और उसके बाद वो दुआ, उसके लिए अगर आपको सुबहानी नहीं आती वो किताब खोल लें, और किताब खोल के उसके ऊपर से देख कर पढ़ लें। अल्लाह को पता है मेरे इस बंदे को भी जुबानी नहीं आती, ऊपर से देख कर पढ़ रहा है अच्छे तरीके से, दो रकत पढ़ने के बाद खुशू खुदू के साथ उस दुआ को खींचिए, अल्लाह ताला आपके हर उस काम में बरकत डाल देगा जिस काम के लिए आप वो इस्तखारा कर रहे हैं। और अगर वो काम आपके लिए नुकसान का सबब बनने वाला हो, अगर उस काम में, अगर उस कारोबार में, अगर उस मामले में आपके लिए नुकसान का कोई पहलू हो, तो अल्लाह ताला आपको उस काम से दूर कर देगा, अल्लाह ताला आपको उस काम से। और इसके बारे में हमारे कुछ लोगों का ख्याल है कि जी वो ख्वाब आता है, कोई ख्वाब की शर्त नहीं, आ जाए तो अल्हम्दुलिल्लाह, आ जाए तो अल्हम्दुलिल्लाह, ना आए तो ख्वाब की कोई शर्त नहीं है, ख्वाब जरूरी नहीं है। होगा क्या होगा, ये आप इस्तखारा करते हैं, ए अल्लाह मैं ये फलाना कारोबार करना चाहता हूँ, अगर ये मेरे लिए दीनी एतबार से, दुनियावी एतबार से बेहतर है तो उसको मेरे लिए मेरे मुकद्दर कर दे, और अगर वो मेरे लिए नुकसान दे है तो उस काम को मुझसे दूर कर दे। उस दुआ में अल्लाह से हम यही मांगते हैं, तो फिर यही होगा कि अगर वो काम आपके लिए बाइस से बरकत हुआ, अगर वो काम आपके लिए फायदे का बायस हुआ, तो अल्लाह उस काम को आपके लिए मुकद्दर भी कर देगा और उस काम में बरकत भी डाल देगा। और अगर उस काम में आपके लिए फायदा ना हुआ, उस काम में आपके लिए नुकसान हो, तो अल्लाह ताला आपको उस काम से दूर कर देगा। असल तरीका इस्तखारे का ये है, ये फिर अल्लाह के ऊपर फिर यकीन कर लें, इस्तखारे की दुआ आज करें, कल करें, बार बार भी करना पड़े तो बार बार करते रहें, और अगर एक दफा भी करते हैं तो वो भी ठीक, और अगर बार बार आप इस तरीके को इख्तियार करते हैं तो वो आपके लिए ज्यादा फायदे का सबब है। तो इसलिए इस्तखारे के इस तरीके को किसी भी काम कारोबार या मामले में उससे पहले इस तरीके को, इस सुन्नत को भी इख्तियार कीजिए, इसकी वजह से भी अल्लाह ताला आपके माल जान में बरकत अता फरमा देगा। उसके बाद अगली चीज, नौवीं चीज, वह है भाइयों कनाअत करना। वो क्या है, वह है कनाअत करना। कनाअत किसे कहते हैं, कनाअत से मुराद कि अल्लाह ताला ने आपको जो कुछ दे रखा है, अल्लाह ताला ने आपको जो कुछ दे रखा है उसके ऊपर सबर और शुक्र कीजिए कि अल्लाह का बड़ा शुक्र है जिसने मुझे ये नेमतें अता कर रखी है, जिसने मुझे ये नेमतें अता कर रखी है। उस पर राजी होना, उस पर खुश होना, उस पर अपनी किसी नाराजगी का इजहार न करना, ये जी क्या है, गुर्बत की जिंदगी है, मस्कीनी की जिंदगी है, या अल्लाह ये गुर्बत मस्कीने मस्कीनी सारी हमारे लिए है, इस तरह की बातें ना हो। गुर्बत है, मस्कीनी है, फकीरी है, जो कुछ भी है हर हाल में उस अल्लाह का शुक्र अदा करता रहे, और उसके लिए लोगों के सामने हाय वाय और लोगों के सामने हाथ फैलाना और सवाल करना ये काम ना करे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुस्नद अहमद में एक रवायत, अल्लाह के रसूल ने क्या फरमाया, फरमाया कि अन्नल्लाह यब्तली अब्दहु बिमा आताहू, अल्लाह रब्बुल इज्जत अपने बंदे को आजमाता है, उसको देकर जो भी उसने उसके नसीब में किया है उसको देता है और उसमें उसकी आजमाइश करता है। فَمَنْ رَضِيَ بِمَا قَسَمَ اللَّهُ لَهُ, और जो अल्लाह की इस तकसीर पर राजी हो जाए, بَارَكَ اللَّهُ لَهُ فِيهِ, अल्लाह रब्बुल इज्जत उसके लिए इसमें बरकत डाल देता है, अल्लाह ताला उसमें उसके लिए बरकत डाल देता है, अल्लाह की तकसीर पर राजी है, अल्लाह का शुक्र अदा करता है, अल्लाह का करम मानता है कि अल्लाह ने मुझे कितनी नेमतें दे रखी है। लेकिन अल्लाह ताला की, और भाई जरूरी नहीं कि मालो दौलत ही सारी नेमतें होती है, मालो दौलत ही सब कुछ नहीं होता,
और सेहत तंदुरुस्ती भी, और ये भी अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत, और ये जिस्म के आजाद जो अल्लाह ने तुम्हें दे रखे हैं, ये कोई छोटी नेमत है, ये बहुत बड़ी नेमत। अल्लाह के बंदो, ये वजूद, ये जिस्म और जिस्म के मुकम्मल आजा, इसकी कीमत पूरी दुनिया में कोई नहीं है, इसकी कीमत पूरी दुनिया में कोई नहीं। जाओ किसी नाबीने से पूछो, जाओ किसी हाथ कटे से पूछो, जाओ किसी लंगड़े से पूछो कि वो दुनिया की सारी दौलत देकर असली टांग, असली हाथ लेना चाहता है, क्या दुनिया में से ये चीज कहीं से मिल सकती है? आंखें जिसके पास ना हो, वो सारी दुनिया का माल और दौलत देकर आंखें लेना चाहे, ले आओ सोने के ढेर, चांदी के ढेर, डॉलर पाउंड सब कुछ ले आओ, लेकिन अल्लाह की कसम, अगर वो अल्लाह इसकी बेनाई नहीं लौटाना चाहता, तो ये सारी दौलत खर्च करके भी हासिल नहीं कर सकता। और देखो तो सही, अल्लाह ने तुम्हें कितनी कीमती चीजें दे रखी हैं, अल्लाह ने तुम्हें कितनी कीमती चीजों से नवाज रखा है, इस पर अल्लाह का शुक्र अदा करो। ए अल्लाह, तेरा एहसान है, तेरा करम है, तेरा फजल है कि तूने जो मुझे दे रखा है, दो वक्त का खाना, हाथ पांव आंखें सेहत वजूद, हर चीज तूने मुझे अथाह कर रखी, और ऐसी ऐसी चीजें कि जिसका कोई नेमत कदर इस दुनिया में नहीं। इस तकसीम पर अल्लाह से राजी हूं, अल्लाह ताला इसी में आपके लिए बरकत डाल देगा, इसमें अल्लाह ताला आपके लिए खैर बरकत पैदा फरमा देगा। और किसी से सवाल ना करते फिरे, गिले शिकवे ना करते फिरे, किसी के सामने हाथ फैलाने की बजाय उस अल्लाह के सामने हाथ फैलाए और उसका शुक्र अदा करते रहे, फिर देखें कि अल्लाह ताला तुम्हें कैसे नवाजता है। अल्लाह अकबर। एक सहाबी अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, भूख से पेट पर पत्थर बांधा हुआ था, भूख से पेट पर पत्थर बांधा हुआ, तो उनकी बीवी उनसे कहती है, उनकी बीवी या उनकी वालिदा उनसे कहती है कि जाओ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास और जाकर सवाल करो, उनसे जो भी जाकर मांगता है, सवाल करता है, अल्लाह के रसूल देते हैं, अल्लाह के रसूल देते हैं, जाओ तुम भी, हमारी भूख से बुरी हालत है, जाओ सवाल करो। अबू सईद खुदरी रजी अल्लाह तआला अन्हु नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, देखा अल्लाह के रसूल खुतबा दे रहे हैं, को नसीहत कर रहे हैं। अबू सईद खुदरी रजी अल्लाह तआला अन्हु आपकी नसीहत को सुनने लगे, उन नसीहतों में एक नसीहत अल्लाह के रसूल ने की, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कनाअत की फजीलत को बयान फरमाया और फरमाया कि जो किसी से नहीं मांगता, जो दूसरों से बेपरवाह हो, अल्लाह रब्बुल इज्जत उसको गनी कर देता है, अल्लाह उसे गनी कर देता है। अबू सईद खुदरी के जो कि सवाल करने आए थे, उन्होंने जब ये बात सुनी, तो ये बात सुनने के बाद फिर उन्होंने सवाल करने का इरादा तर्क कर दिया, वापस आ गए और जो है इसी पर सबर शुक्र करने लगे। कहते हैं उस दिन के बाद से मेरे घर में माल की ऐसी फरावानी हुई, कहते हैं कि सारे मदीने के अंसार में से सबसे ज्यादा माल मेरे पास था, सबसे ज्यादा माल मेरे पास था। ये इसकी इस कनात की बरकत है, ये अल्लाह रब्बुल इज्जत की तकसीम पर राजी होने की बरकत है। तुम्हें जो अल्लाह ने दिया है, इस पर सब्र करो, शुक्र करो और अल्लाह रब्बुल इज्जत के लिए अपने राजी होने का ऐलान करो। ए अल्लाह, तेरी इस तकसीम पर राजी हूं, तेरा एहसान है, रुखा है, सूखा है, जो भी है, ए अल्लाह तेरा करम है कि तूने मुझे नवाज रखा है। और हमेशा ऐसे हालात में जब तंगदस्ती के हालात हों, तो अपने से कम दर्जे के लोगों को देखा करो, किनको देखा करो, अपने से कम दर्जे के लोगों को देखा करो। और मेरे भाइयों, आज कितनी सर्दी है, बाहर से आए हो, तुमने देखा कितनी सर्दी है, उस सर्दी से बचने के लिए तुमने मेरे ये कोट पहन रखे, जैकेट पहन रखी, रुमाल लपेट रखे,
अंदर को गर्म करने के लिए ये हमने गर्म हीटर चला रखे, गर्मी का माहौल पैदा कर रखा। यहां से निकलोगे, गाड़ी में बैठोगे, गाड़ी में भी हीटर लगे हुए, अपने घर में कमरे में जाओगे, हीटर के बंदोबस्त, सुबह होगी, उठोगे, नाश्ता तुम्हारे लिए तैयार, नाश्ते का सामान मौजूद, दोपहर होगी, दोपहर के बाद खाने को सामान मौजूद, रात का खाना उसके लिए भी सामान मौजूद, सुबह दोपहर शाम तीन वक्त का खाना, रात का सोना, गरम नरम बिस्तर, गरम हवाएं, गरम जैकेट, कोट, मफलर, टोपी, हर चीज तुम्हारे पास। वो अल्लाह के बंदे, अगर देखना हो अपने से नीचे देख, शाम के इलाके की खबरें पढ़। अल्लाह की कसम, उस वक्त इस वक्त उन लोगों की हाल क्या है, 22 लाख लोग, 22 लाख, 2200 नहीं, 2200 नहीं, 22,000 नहीं, 22 लाख लोग इस वक्त घरों में नहीं बल्कि खेमों में हैं, और उन खेमों की हालत यह है कि सारी सड़कें बर्फ से भरी पड़ी हैं, सारी सड़कें बर्फ से भरी पड़ी, उनके बच्चे, उनके बूढ़े, उनकी औरतें, उनके तमाम अफराद की हालत और कैफियत यह है कि उन उस सर्दी से बचने के लिए ना कोट है, ना रुमाल है, ना टोपियां हैं, ना गर्म हवाएं हैं, ना उनके लिए खुराक का बंदोबस्त है। वल्लाह है वो तो बेचारे मुर्दार भी कहीं से मिलता है तो उसको भी खा लेते हैं, उनको मुर्दार भी मिलता है उसको भी खा लेते हैं। और मैं पढ़ रहा था, वो लोग बेचारे हरारत पैदा करने के लिए, गर्मी पैदा करने के लिए अपने कपड़ों और अपने जूतों को जला जला कर आग ताप रहे हैं, और इतने कपड़े जला चुके, इतने अपने जूते जला चुके कि अब उन्हें चलने के लिए कोई जूता नहीं मिल रहा, नंगे पांव बर्फ पर चल रहे हैं। देखो तुम्हें अल्लाह ने कितना नवाज रखा है, तीन तीन वक्त में तुम्हारे पेट भरते हैं, तुम्हारे वजूद सर्दी से बचने के लिए इन कपड़ों के नीचे। अल्लाह के बंदे फिर भी अल्लाह से राजी ना हो तो कितनी बड़ी नाशुक्री है। इसलिए देखना हो तो उनको देखिए कि उन बेचारों की क्या हालत है, उन बेचारों की क्या कैफियत है, इसको देखकर अल्लाह का शुक्र अदा कीजिए, और उन्हें भी अपनी दुआओं में, उन्हें भी अपनी दुआओं में याद कीजिए, उनके लिए दुआ कीजिए। अल्लाह उनकी मुश्किलों को दूर फरमा दे, अल्लाह उनकी मुश्किलें दूर फरमा दे। और भाई आमीन कहो, शायद हमारी इस दुआ से अल्लाह उनकी मुश्किल दूर कर दे। जरा तड़पो उनके लिए, तड़पो तड़पो, तुम्हें क्या खबर, तुम्हें क्या एहसास कि वो क्या हालात हैं। और यार मुर्दार खाना पड़े तो पता चले, इस पेट में जब कुछ ना हो, कई दिन गुजर जाए खाने पीने को ना मिले, तो फिर अंदाजा करो क्या हालत होगी। तुम जाओ अभी, ये अभी बर्फ नहीं पड़ रही, अभी दर्जा हरारत 5-6 होगा, समझ गए, मुझे ये उतार के दिखाओ, मुझे ये अपना ये कोट, अपनी ये जैकेट, अपना ये स्वेटर उतार कर जरा दिखाओ, और पतले कपड़े पहनकर नंगे पांव बाहर फिर कर दिखाओ, फिर तुम्हें एहसास होगा कि वो क्या कैफियत है कि जो -10 के उस दर्जा हरारत जहां पर माइनस दस का दर्जा हरारत, और वहां पर तो मैंने यहां तक पढ़ा है, देखा है कि लोग, और खासकर बच्चों के हवाले से, कि बास बच्चे सर्दी से जम गए हैं। क्या हालत, ये कैफियत। तो इसलिए शुक्र अदा करो, शुक्र अदा करो, पेट भर के खाते हो, मजे मजे का खाते हो, और अपने जिस्म को इन गर्म गर्म कपड़ों से ढांकते हो। अल्लाह का बड़ा बड़ा एहसान है, उसका शुक्र अदा नहीं कर सकते, उसकी एक नेमत इस आंख का शुक्र अदा नहीं कर सकते हम। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनी इसराइल के एक आदमी का वाक्या सुनाया, फरमाया एक आदमी कि उसने 500 साल अल्लाह की इबादत की, कितने साल, 500 साल अल्लाह की उसने इबादत, वो जब मरा तो अल्लाह की बारगाह में पेश हुआ, अल्लाह ताला ने फरमाया कि इसको मेरी जन्नत में मेरी रहमत के साथ दाखिल कर। वो कहने लगा या अल्लाह मेरे आमाल का तज़किरा नहीं किया,
میں نے 500 سال تیری عبادت کی. اللہ فرماتا ہے اسے میری جنت میں میری رحمت کے ساتھ داخل کر دو. کہتا ہے یا اللہ میرے 500 سال کے اعمال کا تو نے تذکرہ نہیں. اللہ پھر فرماتا ہے اسے میری جنت میں میری رحمت کے ساتھ داخل کر دو. کہتا ہے یا اللہ میرے 500 سال کی نیکیوں کا تذکرہ نہیں مل رہا. اللہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا, اللہ فرشتوں کو حکم دیتا ہے کہ جاؤ ایک ترازو لے کر آؤ. ترازو آیا, اللہ فرماتا ہے اس کی ایک آنکھ نکال, صرف ایک آنکھ. اس کی ایک آنکھ کو ایک ترازو کے ایک پلڑے میں ڈالا اور اس کے 500 سال کے اعمال کو اس ترازو کے دوسرے پلڑے میں ڈالا. اللہ رب العزت نے فرمایا وزن کرو تو کیا دیکھتا ہے کہ 500 سال کی نیکیوں نے ابھی اس ایک آنکھ کی نعمت کا شکریہ ادا نہیں کیا ہے. 500 سال, اللہ اکبر. اور یہاں ہم صبح نماز پڑھ لیں تو اللہ پر احسان بھی چڑھاتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ ہم نے جناب بڑا اللہ کا جو ہے اللہ کی بڑی عبادت کر لی ہے, اب تو اللہ کو چاہیے کہ ہم کو ہمیں سب کچھ دے دے, ہماری بھوک مٹا دے, ہماری تنگی دور کر دے. ہم نے بڑا اللہ کی عبادت کر لی ہے. اور بھائیو واللہ ہم ساری زندگی سجدے میں پڑے رہیں, ساری زندگی ایک ایک سانس سے سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر نکلتا رہے. ہماری زندگی اگر ہزاروں سال کی ہو, ساری زندگی ہم اس خالق اور مالک کی عبادت کرتے رہے, ایک لمحہ بھی ضائع نہ کرے, تو اس اللہ کی عبادت کا حق ادا نہیں کر سکتے. اس ان نعمتوں کا ہم شکر ادا نہیں کر سکتے. یہ بہت بڑی بڑی اس کی نعمتیں ہیں جو اس اللہ نے ہمیں عطا کر رکھی ہیں, تو لہذا ان نعمتوں پر اللہ کا شکر ادا کرے, قناعت کرے, اس خالق اور مالک سے راضی رہے, جو بھی ہے اس پر خوش ہوں. اللہ تیرا شکر ہے تو نے مجھے ایسا کیا ہے ویسا نہیں کیا, یعنی اپنے سے کم درجے والے کی طرف دھیان کر کے اپنے آپ کو دیکھ کر اللہ کا شکر ادا کرو کہ اللہ کا کتنا احسان ہے. اس کے بعد میرے بھائیو دسویں چیز وہ ہے عدل و انصاف کرنا. عدل و انصاف کرنا اور ٹائم تھوڑا, اس لیے میں مختصر بات کر کے عدل و انصاف, عدل سے کام لیں, عدل و انصاف سے کام لیں. جب کسی زمین پر عدل و انصاف ہوتا ہے تو میرے بھائیو اس عدل و انصاف کی وجہ سے اللہ تعالی رحمت اور برکت کو نازل کرتا ہے. آخری وقت میں جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا دور آنے والا ہے, اس دور میں ہر طرف عدل و انصاف ہوگا. اس روئے زمین پر کفر مٹ جائے گا, اس روئے زمین پر کوئی کافر نہ بچے گا. ہر طرف اسلام, دین, قرآن, عبادت, اطاعت, عدل و انصاف ہوگا. تو اللہ رب العزت اس کی برکت سے, اس کی برکت کو اتنا عام کر دے گا اس کی وجہ سے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اتنی خیر و برکت ہوگی, زمین سے کہا جائے گا کہ خیر و برکت کو نکالو تو یہ زمین خیر و برکت کو نکالے گی. فرمایا کہ ایک انار کا دانہ, ایک انار کا پیس اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ بڑی جماعت کے لیے کافی ہوگا, ایک بڑی جماعت کے لیے. اور فرمایا اس انار کے چھلکے کے سائے میں ایک جماعت جو ہے اس کے سائے میں بیٹھ سکے گی. کتنا انار؟ ایک انار, یعنی اس میں اللہ اتنی برکت ڈال دے گا. اور اللہ کے رسول نے فرمایا کہ اللہ ان کے دودھ میں برکت ڈال دے گا, ایک اونٹنی کا دودھ ایک بڑی جماعت کے لیے کافی ہوگا, ایک گائے کا دودھ ایک پورے قبیلے کے لیے کافی ہوگا, اور ایک بکری کا دودھ ایک جماعت کے لیے کافی ہوگا. اللہ تعالیٰ اتنی برکت پیدا فرما دے گا, کس وجہ سے؟ عدل و انصاف کی وجہ سے. اللہ تعالیٰ ہمیں بھی عدل و انصاف کرنے کی, آج کل عدل و انصاف کہاں ہے؟ وہ جو طاقتور ہیں اس کے لیے عدل و انصاف ہے, لیکن جو غریب اور مسکین ہیں ان کے لیے کوئی عدل و انصاف نہیں. آگے بڑھئے, ایک اور چیز وہ ہے میرے بھائیوں ہمارے لیے باعث برکت, وہ اللہ کا کلام ہے, وہ اللہ کا کلام ہے. قرآن حکیم ہے, قرآن حکیم بڑی بابرکت کتاب ہے. شروع میں نے ایک آیت پڑھی تھی, اللہ تعالیٰ نے کیا ارشاد فرمایا, کتاب انزلناہ الیک مبارک, کہ یہ جو کتاب ہم نے آپ کی طرف اتاری ہے یہ کیا ہے؟ یہ کتاب مبارک ہے.
ये किताब बड़ी बाबरकत है। जो लोग भी इस किताब के साथ जुड़ जाए, जो लोग भी इस किताब को सीखे, इस किताब को समझे और इस किताब पर अमल करे, इसकी वजह से अल्लाह रब्बुल इज्जत ऐसे लोगों और ऐसी कौमों को अरूज अता फरमा देता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, इन्नल्लाह यरफा बिहादा किताब अक़वामा व यदउ बिही आखरीन, फरमाया कि ये किताब वो किताब है कि जिसकी वजह से अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कौमों को अरूज दिया, तरक्की दी, कामयाबियां दी, और वो लोग के जिन्होंने इससे ताल्लुक तोड़ा, इससे दूर रहे, इससे एराज किया, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उनको तबाह और बर्बाद करके रख दिया। और सूरह ताहा में क्या फरमाया, वमन अअरद अन ज़िक्री फइन्न लहु मईशतन ज़ंका, क्या फरमाया कि जब लोग हमारे इस जिक्र से, हमारे इस कुरान से मुंह मोड़ेंगे, फरमाया हम उनकी जिंदगियों को तंग करके रख देंगे, उनकी जिंदगियां तंग होगी, उनकी जिंदगियों में खैर बरकत और उनके मालो जान में खैर बरकत नहीं होगी। जो इस किताब से जुड़ते हैं, इस किताब को पढ़ते हैं, इस किताब पर अमल करते हैं, अल्लाह रब्बुल इज्जत इस किताब की वजह से उनके घरों में, उनके कारोबार में, उनके मालो जान में, उनकी जिंदगियों में हर चीज में उन्हें बरकत अता फरमा देता है। हमारा इस किताब के साथ रवैया क्या है, आज जरा सोचे तो सही कि आज हम इस किताब के साथ जुड़े हुए हैं या इस किताब से दूर हैं। आज अगर हम अपने आप को देखें, कितने मुसलमान, 1.5 अरब आबादी मुसलमानों की, कितनी आबादी है, 1.5 अरब आबादी है आपकी मुसलमानों, और मुसलमानों में कितने लोग हैं कि जो कुरान पढ़े हुए हैं, बहुत कम लोग हैं जो कुरान पढ़े हुए हैं, बहुत थोड़ी तादाद। अगर आप मुझसे पूछे, वल्लाह एक आम अंदाजे की बात, यहां बैठे हुए, यहां पर बैठे हुए 200-250 आदमी, अगर हम पूछने लग जाएं, अगर हमने निस्बत निकालना हो, अगर हमने निस्बत मालूम करना हो, आओ अलग अलग लोगों से, भाइयों से, दोस्तों से, साथियों से जरा पूछ लीजिए, आपके सामने कितने लोग होंगे कि जो कुरान पढ़े हुए हैं। मैं एक मोटे अंदाजे के मुताबिक, और यार मेरी बात गौर से सुनो, इधर तवज्जो करें, मेरी बात सुने, कितने लोग होंगे, मुमकिन है मैं बड़ी फिगर बोल देता हूं, आधे लोग होंगे जो कहेंगे हम कुरान से ही पढ़े, मुमकिन है, लेकिन ये एक बड़ा आदत बोल रहा हूं मैं। अगर आप, मेरा जो एक एस्टिमेट है, कई लोगों से हम मिलते हैं, हम पढ़ते पढ़ाते हैं, वल्लाहे 20% भी ना निकलेंगे कि जो कुरान से ही पढ़ते हो, 20% भी नहीं। और अगली बात सुने और गौर से सुने, काबिले तवज्जो, अगर हम ये पूछें अपने भाइयों से, अपने दोस्तों से, अपने साथियों से, यहां बैठे हुए दोस्तों, भाइयों, साथियों, बुजुर्गों, बताओ तुम में, हम में कितने वो लोग हैं जो कुरान का तर्जुमा जानते हैं। ये किताब किसके लिए आई थी, और हमारे लिए आई थी ना, सीखने के लिए, समझने के लिए, पढ़ने के लिए, अमल करने के लिए। हाँ, हाफिज बन जाता है, ये हाफिज साहब है, हिफ़्ज़ है, कुरान की सूरत पढ़कर सुनाएंगे, लेकिन जरा सुने इससे, पूछे इससे, माना पूछे, तर्जमा पूछे, आपको माना और तर्जमा नहीं बता सकेगा, नहीं बता सकेगा। ये हमारा ताल्लुक इस अल्लाह की किताब के साथ है। हमें डाइजेस्ट आते हैं, हमें नावल आते हैं, हमें इंग्लिश आती है, इंग्लिश, ओ यस आई कैन स्पीक, और मुंह विंगा टेढ़ा करके इंग्लिश बड़ा हाई क्लास, मेरी प्रोनाउंसिएशन वेरी फाइन, एक्सीलेंट। हमारे पास ऐसे लोग भी आए, एमए, एमएससी, बीएससी प्रोफेसर, डॉक्टर्स, इंजीनियर्स अभी भी आते हैं, मिलते हैं, लेकिन अल्लाह की कसम वो कुरान की एक आयत नहीं पढ़ सकते, वो कुरान की एक आयत नहीं पढ़ सकते। तर्जमा तो क्या बयान करना है, आप हमसे पूछे आइंस्टाइन क्या है, आप हमसे पूछे फलां साइंसदान क्या है,
फला इंग्लिश क्या है, अलजबरा क्या है, मैथमेटिक मैथ और उसके अलावा फिजिक्स बायो केमिस्ट्री पूछे हमें, ये सब कुछ आता है लेकिन कुरान ये नहीं आता। कुरान के बारे में हमें इल्म नहीं, हम नहीं जानते। मैथमेटिक्स फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी अंग्रेजी हायर एजुकेटेड, मैं हायर एजुकेटेड आला तालीम याफ्ता, ठीक है जनाब जरा सुनाए कुछ कुरान भी आता है? नहीं जनाब कुरान नहीं आता है, यह हालत है, यह हमारी कैफियत है। और फिर एक और बात भी, उस पर भी तवज्जो कीजिए, मैं सवाल करता हूं यहां बैठे हुए भाइयों से, सवाल कर रहा हूं, जवाब मुझे ना दे, जवाब अपने आप को दे, जवाब कल को अल्लाह के सामने देना है, अल्लाह ने पूछना है, सामने रब के तूने मेरे खड़े होना है, उस खालिक के सामने जब खड़े होंगे तो वल्लाह है ये बातें वहां पर होंगी। मुझे ये बताओ कि जो कुरान पढ़े हुए हो रोजाना तलावत कितनी करते हो, रोजाना कितना पढ़ते हो, कितना कुरान को खोलकर उसमें से तलावत करते हो, कितना पढ़ते हो? वखार रसूल, क़यामत का दिन होगा रसूल क्या कहेगा, या रब्बी ऐ मेरे रब इन कौम इत्तखदु हादल कुरान महजूरा, ऐ अल्लाह और जिस नबी के बारे में हमारा अकीदा है और यकीनन सही है क़यामत के दिन सिफारिश करेंगे इंशाअल्लाह, और वो नबी अगर कल केस दायर कर दे तो फिर क्या बनेगा हैं? और भाई सिफारिश करनी है अल्लाह के रसूल ने, लेकिन ये 19:12 सूरह फुरकान क्या कहते हैं, फरमाया वकाल रसूल, रसूल कहेगा या रब्बी इन कौम इत्तखदु हादल कुरान महजूरा, ए अल्लाह ये मेरी कौम, किसकी कौम, इन कौमी, किसकी नस्बत, किधर नस्बत है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ है, इत्तखदु हादल कुरान महजूरा, इन्होंने इस कुरान को पसे पुछ डाल रखा। अब अल्लाह के रसूल केस दायर कर देंगे तो मुझे बताओ फिर कौन छुड़ाएगा वहां पर है, जरा सोचने की बात। आज हमारा कुरान से रवैया, इसका जी ताबीज बना लो, इसका क्या कर लो, इसका जी ताबीज बना लो, ये जी बच्ची जाएगी तो उसको जहेज में दे देंगे, और एक और रवाज भी है दरवाजे में लेकर खड़े हो जाएंगे, बच्ची को कुरान के नीचे से गुजार दो है, ये हमारा कुरान से रवैया क्या जी, इससे बच्ची की जिंदगी महफूज हो जाएगी। दुकान में कुरान लिख कर ताबीज, लोहे कुरानी दुकान में, मकान में, कारोबार में खैर बरकत का बायस, गाड़ी में आपकी गाड़ी की हिफाजत के लिए लोहे कुरानी, अल्लाह के बंदे ये लोहे कुरानी से काम चलने वाला नहीं है, कुरान को पढ़ने से बरकत आती है, कुरान के पढ़ने से जिंदगी महफूज होती है, कुरान पर अमल करने से जिंदगी में खैर और बरकत आती है। इस कुरान को पढ़िए, इसकी तलावत करें, सुबह तलावत करें, फजर के बाद तलावत करें, उसके अलावा कभी वक्त मिले तलावत करें, और एक रात को सोने से पहले हम टीवी ऑन करते हैं, गाना सुनते हैं, और यार मैं बड़े दर्द के साथ आपको ये बात करने लगा हूं, जरा समझो सीखो इसको, याद कर लो, बिठाओ अपने दिलो दिमाग में इन बातों को, उतारो कि जब रात को सोने लगते हो तो सोने से पहले कुरान लेकर बैठ जाओ, उसमें से तलावत करो, तलावत करो, पढ़ो हौस से पढ़ो, और इस मोहब्बत से पढ़ो कि ये मेरे रब का कलाम है, ये मेरे रब की बातें हैं, मैं अपने रब की बातों को पढ़ रहा हूं, मैं अपने खालिक और मालिक की बातों को पढ़ रहा हूं। हैं? आज हमारे घरों से और खैमों से आवाजें किसकी आ रही हैं, हिंदू पंडकार वो गुरुकार मौसीकार फनकार शैतानी आवाजें, वो आज हमारे कमरों से और हमारी रहायशों से उनकी आवाजें आ रही होती हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा किराम जब कभी बाहर जाते और खैमे लगते मैदानों में कभी रात के वक्त, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रात के अंधेरे में अपने सहाबा के खैमों को पहचानने में मुश्किल नहीं होती थी। क्यों नहीं होती थी? क्योंकि हर खैमे में से सहाबी के कुरान के पढ़ने की आवाज आती और अल्लाह के रसूल को पता होता कि इस खैमे में कौन सहाबी है, इस खैमे में कौन सहाबी है, है? और आज हमारे घर हमारी गलियां मोहल्ले जाकर देखो आज हालत क्या है,
और मेरे भाइयों अपने घरों को कुरान की तलावत से सजाए। हर घर में कुरान पढ़ा है, बरकत के लिए सबने रखा हुआ है। इस तरह रखने से बरकत नहीं आएगी, इस तरह रखने से बरकत नहीं आएगी, पढ़ने से बरकत आएगी, इसकी तलावत से बरकत आएगी। एक दिन एक सहाबी रात के वक्त कुरान पढ़ रहे हैं, हदीस में सूरह कहफ पढ़ रहे हैं, बैठे पढ़ रहे हैं कि पास बना हुआ घोड़ा भिदकता है और बच्चा भी उठकर बैठ जाता है। तो इस साहबी ने तलावत करते हुए घोड़े की तरफ देखा, बच्चे की तरफ देखा और नजर ऊपर पड़ी। क्या देखते हैं कि रोशन कंदीलें थी ऊपर से, नजर नीचे आती वो एकदम ऊपर उठना शुरू हो गई। और साहबी ने यह वाकया सुबह मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जाकर सुनाया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रात मैंने ये अजीब मामला देखा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम रात के वक्त जो कुरान पढ़ रहे थे, वो जो रोशन कंदीले तुमने देखी है, वो फरिश्ते थे जो आसमानों से कुरान सुनने के लिए जमीन पर उतर रहे थे। और अगर तुम अपनी तलावत को जारी रखते तो मदीने के लोग भी उन्हें देख लेते, पर आज हमारी हालत क्या है? उन घरों में फरिश्ता दाखिल नहीं होता, और जिन घरों में ये मौसीकी के साज बाज और ये गाने के फिल्में के तस्वीरें, उन घरों में फरिश्ता दाखिल नहीं होता। बरकत नहीं पहनती जी मौलवी साहब की, करिए कोई तवीज दे दो, कोई फूका मार दो, जिन जादू टूणा आ गया घर जी कुछ करो जी मौलवी साहब तुसी कुछ करो, एक फूका मारो कि सारी जिंदगी लिए काफी हो जाए, एक फूका मार दो और सारी जिंदगी के लिए काफी हो जाए। हमें कुछ ना करना पड़े, पैसे लेने जो लेना है बस हमारे लिए कुछ ऐसा बंदोबस्त कर दीजिए। और नहीं मेरे भाई, ये नहीं, अब वक्त नहीं वगरना मैं इसमें और भी बहुत सी चीजें मैं आपको बताता कि कुरान के साथ हमारा रवैया। कि एक बात जरूर बताऊंगा, कुरान को मेरे भाइयों तावीज का मैंने जिक्र किया, तावीज में भी कुरान के साथ एक और बहुत बड़ी गुस्ताखी की जा रही है और करने वाला कोई और नहीं, हमारे मुसलमान क्या करते हैं, जन्नात को, जादू को, टूने को वो असर करने के लिए, जन्नात को काबू करने के लिए क्या करते हैं। और मेरे भाइयों इस कुरान के साथ जो ज्यादती और जुल्म हो रहा है, बंदा उसको सुनकर और पढ़ के रोंगटे खड़े होते हैं, पेशाब के अंदर स्याही डालकर फिर उसके साथ कुरानी तावीज लिखे जाते हैं, कुरान के हरूफ को उल्टा लिखा जाता है। मैंने एक जादूगर से पूछा, मैं खुद अल्लाह के फजल से इन जालिमों के साथ कई दफा बात हुई और इनसे पूछा हमने, कहते हैं जी कुरान की आयत को उल्टा पढ़ो तो बहुत से जन्नात आ जाते हैं, कुरान की आयत को पेशाब से लिखो स्याही डालकर तो बहुत से शयातीन आपके ताबे हो जाते हैं। ये चीजें क्या आज हमारा कुरान के साथ, और फिर हम कहते हैं जी कुरानी तवीज है मौलवी जी, असी कोई दूसरा तावीज दे नहीं पाया हुआ, यानी तावीज कौन सा है, ये जो कुरानी तावीज है आपको पता ही नहीं है कि उस कुरानी तावीज के पीछे और क्या कहानियां हैं। इन तावीजों के पीछे न लगो, इस कुरान को पढ़ो, इस कुरान को सीखो, इस कुरान को समझो, इस कुरान की तलावत करो, इस कुरान से दोस्ती करो, इस कुरान से मोहब्बत करो। ये कुरान तुम्हारे लिए दुनिया में भी बायस बरकत होगा और तुम्हारे लिए मरने के बाद भी बायस बरकत होगा।